Hello students, welcome to Veduk. I am your SST mentor and in this video, we are going to continue second chapter on geography, forest and wildlife. In this video, we are going to proceed with this chapter with following topics. First one is conservation of forest and wildlife in India. Second, Project Tiger. Third, types and distribution of forest and wildlife resources. Fourth, community and conservation. So let's start the video with our very first topic, conservation of forest and wildlife in India. Now conservation has become essential due to the rapid decline in wildlife population and forestry. But why do we need to conserve our forest and wildlife? The reason is it preserves the ecological diversity and our life support system, water, air and soil. It also preserves the genetic diversity of plants and animals for better growth of species and breeding. For example, in agriculture, we are still dependent on traditional crops variety. Fisheries too are heavily dependent on the maintenance of aquatic biodiversity. Then 1960 and 1970 mein conservationists ne demand ki National Wildlife Protection Program ki. And the Indian Wildlife Protection Act was implemented in 1972 with various provisions for protecting the habitats. Ek All India list bhi publish ki gayi protected species ki. The thrust of the program was towards protecting the remaining population of certain endangered species by banning hunting, giving legal protection to their habitats and restricting trade in wildlife. इस प्रोग्राम का जो मेन एम था वो था प्रोटेक्टिंग द रिमेनिंग पॉपुलेशन ऑफ सर्टेन एंडेंजर स्पीसीज. हंटिंग बैन करना, वो स्पीसीज को प्रोटेक्ट करने के लिए उनके हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करना एंड रिस्ट्रिक्टिंग ट्रेड इन वाइल्ड लाइफ, ऐसे कुछ उनके एम्स थे. सबसेक्वेंटली सेंट्रल एंड मेनी स्टेट गवर्नमेंट्स एस्टैब्लिश नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. अब नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में आपने प्रीवियस क्लासेस में सुना होगा. द सेंट्रल गवर्नमेंट also announced several projects for protecting species animals which are gravely threatened, including the tiger, the one-horn rhinoceros, the Kashmir stag, the hangul, and the three types of crocodiles, freshwater crocodile, saltwater crocodile, and the gharial, the Asiatic lion, and others. Recently, Indian elephant, black buck, jisko hum chinkara bolte hai, the great Indian bustard, jinko hum gondawan kehte hai, एंड द स्नो लेपर्ड एट्सेट्रा, इनको लीगल प्रोटेक्शन मिल रही है अगेंस्ट हंटिंग एंड ट्रेड थ्रू आउट द इंडिया. अब इसके बाद देखते हैं प्रोजेक्ट टाइगर. टाइगर्स आर वन ऑफ द की वाइल्ड लाइफ स्पीसीज इन इंडियाज फॉनल वेब. हाउएवर द टाइगर प्रोटेक्शन हैड ड्विंडल्ड टू 1827 फ्रॉम एन एस्टिमेटेड 55,000 एट द टर्न ऑफ द सेंचुरी ड्यू टू सेवरल रीजन सच एज पोचिंग फॉर ट्रेड, श्रिंकिंग हैबिटेट, depletion of prey-based species, growing human population, etc. Tiger population जो है वो 55,000 से 1827 तक कम हो चुका है एक सेंचुरी के अंदर. और इसके बहुत से रीज़न हैं, poaching for trade है, shrinking habitat है, then depletion of prey है, growing human population, ये सारे कुछ रीज़न हैं जिसके वजह से tiger population जो है इतना कम हुआ. The trade of tiger skin and the use of their bones in traditional medicine, especially in Asian countries, left the tiger population on the verge of extinction. And to combat this situation, in 1973, India launched Project Tiger, which is one of the well-publicized wildlife campaign in the world. So, 1973 mein is situation ko handle karne ke liye India ne Project Tiger launch kiya, jo ki one of the well-publicized वाइल्डलाइफ कैंपेन है पूरे वर्ल्ड में. द प्रोजेक्ट इनिशियली शो सक्सेस एज द टाइगर पॉपुलेशन वेंट अप टू 4,002 इन 1985 एंड 4,334 इन 1989. स्टार्टिंग में इस प्रोजेक्ट को बहुत सक्सेस मिला क्योंकि 1985 में टाइगर पॉपुलेशन का जो स्कोर है वो 4,002 तक गया एंड 1989 में वही स्कोर बढ़ के 4,334 तक गया. However, the population dropped to 3,600 in 1993. और धीरे धीरे ये population और drop हो गया 3,600 तक 1993 में. And there are now 39 tigers reserve in India covering the area of 32,137
0.14 स्क्वायर किलोमीटर। और अभी इंडिया में 39 टाइगर रिजर्व्स है जो कि 32,137.14 स्क्वायर किलोमीटर एरिया कवर करते हैं। टाइगर कंजर्वेशन हैज बीन व्यूड नॉट ओनली एज एन एफर्ट टू सेव द एंडेंजर्ड स्पीसीज बट ऑल्सो एज अ मीन्स ऑफ प्रिजर्विंग बायोटाइप्स ऑफ साइजेबल मैग्नीट्यूड। अब इंडिया में बहुत से नेशनल पार्क है जहाँ पर टाइगर्स को रखा गया है, जैसे कि कॉर्बेट नेशनल पार्क इन उत्तराखंड, सुंदरबंस नेशनल पार्क इन वेस्ट बंगाल, बांधवगढ़ नेशनल पार्क इन मध्य प्रदेश, सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इन राजस्थान, मानस टाइगर रिजर्व इन आसाम एंड द पेरियार टाइगर रिजर्व इन केरला आर सम ऑफ द टाइगर रिजर्व्स ऑफ इंडिया। आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैप में वो कहाँ कहाँ लोकेट करते हैं। इट इज़ एसेंशियल टू कंजर्व टाइगर्स एंड देयर हैबिटेट्स फॉर द सर्वाइवल ऑफ द स्पीसीज एंड ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी फॉर आर प्लैनेट। कंजर्वेशन एफर्ट्स आर नाउ सेंटर्ड ऑन बायोडाइवर्सिटी एज अ होल विद एन एम्फसाइज ऑन वेरियस कंजर्वेशन मेजर्स। इवन इंसेक्ट आर नाउ बींग इंक्लूडेड इन कंजर्वेशन प्लानिंग। हंड्रेड्स ऑफ बटरफ्लाइज, मॉथ, बीटल एंड ड्रैगन फ्लाई स्पीसीज हैव बीन एडेड टू द लिस्ट ऑफ प्रोटेक्टेड स्पीसीज अंडर वाइल्ड लाइफ एक्ट। एंड एडिशनली इन 1991 सिक्स प्लांट स्पीसीज वर एडेड टू द लिस्ट फॉर द फर्स्ट टाइम। देन उसके बाद हमारा टॉपिक है टाइप्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज। एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज को किस अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है वो देखते हैं। इंडिया इज होम टू अ वास्ट फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज, बट उनको मैनेज करना, उनको कंजर्व करना एक डिफिकल्ट टास्क है। इसीलिए द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ओन्स एंड मैनेजेस मच ऑफ द फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज इन द कंट्री। एंड दिस रिसोर्सेज आर क्लासिफाइड इनटू थ्री कैटेगरीज, रिजर्व फॉरेस्ट, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एंड अनक्लास्ड फॉरेस्ट। तो सबसे पहले देखते हैं रिजर्व फॉरेस्ट क्या है। रिजर्व फॉरेस्ट कवर्स मोर देन हाफ ऑफ द टोटल फॉरेस्ट लैंड इन इंडिया एंड आर कंसिडर्ड द मोस्ट वैल्यूएबल फॉर द कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज। अब रिजर्व फॉरेस्ट जो है ना, वो टोटल लैंड जो है इंडिया की उसमें से हाफ ऑफ द एरिया कवर करते हैं एंड इट इज मोस्ट वैल्यूएबल फॉर कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज। उसके बाद प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है, इट इज डिक्लेयर्ड बाय द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, मेक अप ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ द टोटल फॉरेस्ट एरिया एंड आर प्रोटेक्टेड फ्रॉम फर्दर डिप्लीशन। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक फॉरेस्ट एरिया को प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट करके डिक्लेयर कर दिया टू मेक अप ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ टोटल फॉरेस्ट एरिया एंड उनको और डिप्लीशन से रोकने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए उनको एज अ प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया। द रिमेनिंग फॉरेस्ट एंड वेस्ट लैंड आर अनक्लास्ड फॉरेस्ट बिलोंगिंग टू बोथ द गवर्नमेंट एंड द प्राइवेट इंडिविजुअल्स एंड कम्युनिटी। और उसके बाद जो फॉरेस्ट एंड वेस्ट लैंड एरिया बचता है उसको अनक्लास्ड फॉरेस्ट कहते हैं, जो कि बोथ गवर्नमेंट एंड प्राइवेट इंडिविजुअल एंड कम्युनिटीज के अंडर आता है। देन रिजर्व एंड प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट आर रेफर टू एज अ परमानेंट फॉरेस्ट इस्टेट्स मेंटेन फॉर द पर्पज ऑफ प्रोड्यूसिंग टिम्बर एंड अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस एज वेल एज फॉर प्रोटेक्टिव रीजंस। तो रिजर्व एंड प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है ये परमानेंट फॉरेस्ट है जहाँ से टिम्बर प्रोड्यूस किया जाता है और बाकी फॉरेस्ट प्रोडक्ट भी प्रोड्यूस करते हैं और उसको प्रोटेक्टिव रीजंस के लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है। देन मध्य प्रदेश हैज़ द लार्जेस्ट एरिया अंडर परमानेंट फॉरेस्ट कॉन्स्टिट्यूटिंग 75% ऑफ इट्स टोटल फॉरेस्ट एरिया। तो मध्य प्रदेश का जो एरिया है उसमें से 75% ऑफ एरिया जो है वो परमानेंट फॉरेस्ट के अंडर आता है। देन जो बाकी स्टेट है जिसमें रिजर्व फॉरेस्ट का परसेंटेज ज़्यादा है वो है जम्मू एंड कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एंड महाराष्ट्र। ये जो स्टेट्स है यहाँ पे रिजर्व फॉरेस्ट के परसेंटेज ज़्यादा है। ऑन द अदर हैंड बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा एंड राजस्थान हैव द मेजॉरिटी ऑफ देयर फॉरेस्ट एरियाज अंडर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। इन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट एंड द पार्ट ऑफ गुजरात हाई परसेंटेज ऑफ देयर फॉरेस्ट आर अनक्लास्ड फॉरेस्ट मैनेज्ड बाय लोकल कम्युनिटी। और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और कुछ गुजरात के पार्ट में ज़्यादा अमाउंट ऑफ फॉरेस्ट जो है वो अनक्लास्ड फॉरेस्ट है जो कि लोकल कम्युनिटीज द्वारा मैनेज किया जाता है। देन उसके बाद है कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन। ये हमारा लास्ट टॉपिक है इस वीडियो का और इस लेसन का भी। तो देखते हैं कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन क्या है। कंजर्वेशन स्ट्रेटेजीज आर नॉट न्यू इन इंडिया।
फॉरेस्ट आर ऑल्सो होम टू ट्रेडिशनल कम्युनिटीज। कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज जो है वो इंडिया के लिए नई बात नहीं है, और फॉरेस्ट जो है ये बहुत से ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ का घर है। लोकल कम्युनिटीज़ इन सम एरियाज ऑफ इंडिया आर स्ट्रगलिंग टू कंजर्व हैबिटेट्स अलॉन्ग विथ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। विलेजर्स इन सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान हैव फॉट अगेंस्ट माइनिंग एक्टिविटीज माइनिंग साइटिंग द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान के जो विलेजर्स हैं वो माइनिंग एक्टिविटीज़ जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर होते हैं उसके अगेंस्ट फाइट कर रहे थे। इन मेनी एरियाज विलेजर्स देमसेल्व्स आर प्रोटेक्टिंग हैबिटेट्स एंड रिजेक्टिंग गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट। बहुत से एरियाज में विलेजर्स खुद ही प्रोटेक्ट कर रहे हैं फॉरेस्ट हैबिटेट्स को एंड गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट वो रिजेक्ट कर रहे हैं। इन अलवर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान 5 विलेजेस हैव डिक्लेयर्ड 1200 हेक्टर्स ऑफ फॉरेस्ट एज अ भैरोदेव दाकव सेंचुरी with their own set of rules and regulation. The Chipko movement in the Himalayas has successfully resisted deforestation and shown that community afforestation with indigenous species can be enormously successful. तो Chipko movement जो कि हिमालयाज में हुआ ये successfully इन्होंने deforestation को रोका और उन्होंने community afforestation दिखाई with indigenous species. The attempts to review traditional conservation methods or develop new methods of ecological framing are widespread. Farmers and citizens group like the Beej Bajao Andolan in Tehri and Navadanya have shown that diversified crop production without the use of synthetic chemicals is possible and economically viable. तो बहुत से farmers and citizens के group ने Beej Bajao Andolan Tehri में चलाया। इन्होंने दिखाया कि जो क्रॉप प्रोडक्शन जो है वो सिंथेटिक केमिकल्स का यूज़ किए बगैर भी हो सकता है एंड वो इकोनॉमिकली वायबल भी है। देन द जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट JFM प्रोग्राम इन इंडिया इन्वॉल्व्स लोकल कम्युनिटीज़ इन द मैनेजमेंट एंड रिस्टोरेशन ऑफ डिग्रेडेड फॉरेस्ट। ये जो जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम है इट डिपेंड्स ऑन द फॉर्मेशन ऑफ लोकल इंस्टीट्यूशन विच अंडरटेक द प्रोटेक्शन एक्टिविटीज़ on degraded forest land managed by the forest department and in return members of these communities are entitled intermediary benefits like non-timber forest producers and a share in the timber harvested by successful protection. Then uske baad hai sacred groves. The concept of nature worship has been practiced by many tribal communities for centuries which involves the protection of all creation of nature. अब नेचर वर्शिप का जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे इंडिया में बहुत पहले से चल रहा है और बहुत से ट्राइबल कम्युनिटीज़ जो है वो बहुत सालों से सेंचुरीज से इसको प्रैक्टिस कर रहे हैं। दिस हैज़ लेड टू द प्रिजर्वेशन ऑफ मेनी वर्जिन फॉरेस्ट नोन एज सेकर्ड ग्रूव्स विच आर कंसिडर्ड टू बी द फॉरेस्ट ऑफ गॉड एंड गॉडेसेस एंड जिसके वजह से बहुत से फॉरेस्ट प्रिजर्व हुए हैं जिनको हम सेकर्ड ग्रूव्स के नाम से अभी जानते हैं जिनको कंसिडर्ड किया जाता है एज अ फॉरेस्ट ऑफ गॉड्स एंड गॉडेसेस एंड दीज पैचेज ऑफ फॉरेस्ट हैव बीन लेफ्ट अनटच्ड बाय द लोकल पीपल एंड एनी इंटरफेरेंस विद देम इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। और ये जो फॉरेस्ट एरिया है इनको अनटच रखा जाता है लोकल पीपल से और कोई भी इंटरफेरेंस जो है गवर्नमेंट का या लोगों का वो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। इन सर्टेन सोसाइटीज अ पर्टिकुलर ट्री इज रिजर्व which has been preserved for generation. कुछ societies में एक particular tree को बहुत माना जाता है और उसको preserve किया जाता है। For example, the Mundas and Santhal of Chota Nagpur region worship Mahua and Kadamba trees, while the tribals of Odisha and Bihar worship the tamarind and mango trees during wedding. तो Mundas and Santhal जो है जो कि Chota Nagpur region से है वो Mahua और Kadamba trees को worship करते हैं और जो उड़ीसा और बिहार के जो ट्राइबल्स हैं वो टैमरिंड एंड मैंगो ट्रीज को वर्शिप करते हैं ड्यूरिंग वेडिंग्स। सिमिलरली पीपल एंड बनियान ट्रीज आर कंसिडर्ड सेक्रेड बाय मेनी। इंडिया जो है वो सेवरल कल्चर्स ट्रेडिशंस और ट्रेडिशनल मेथड क्रिएशंस का घर है। सेक्रेड क्वालिटीज आर ऑफ्टन अस्क्राइब्ड टू स्प्रिंग माउंटेन पीक्स प्लांट्स एंड एनिमल्स विच आर क्लोजली प्रोटेक्टेड। मेनी टेम्पल्स आर होम टू ट्रूप्स of macaques and langurs that are fed daily and treated as a part of temple devotees.
अब बहुत से टेम्पल में आपने देखा होगा बंदर जो रहते हैं मैकेक्यू एंड लंगूर्स, वो आप देखते होंगे और उनको वही रखा जाता है और उनको ट्रीट किया जाता है एज अ टेम्पल डिवोटी। इन बिश्नोई विलेजेस इन राजस्थान हर्ड्स ऑफ ब्लैक बक, सुनकारा, नीलगाय एंड पिकॉक्स कैन बी सीन एज द इंटीग्रल पार्ट ऑफ कम्युनिटी एंड नोबडी हार्म्स देम। और बिश्नोई विलेज जो कि राजस्थान में है वहाँ पर ब्लैक बक, चिनकारा, नीलगाय एंड पिकॉक जैसे एनिमल स्पीसीज को एज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ कम्युनिटी करके रखा जाता है और उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाता। द प्रोटेक्शन ऑफ नेचर थ्रू सेक्रेड ग्रूव्स एंड ट्रेडिशनल कंजर्वेशन मेथड्स हैज हेल्प प्रिजर्व डाइवर्स एंड रेयर स्पीसीज विच वुड अदरवाइज हैव बीन लॉस्ट। द प्रोटेक्शन ऑफ नेचर थ्रू सेक्रेड ग्रूव्स जो ट्रेडिशनल कंजर्वेशन मेथड चल रही है इसके वजह से बहुत से डाइवर्स एंड रेयर स्पीसीज जो है वो प्रिजर्व हुए हैं, अदरवाइज हम उनको खो देते। सच प्रैक्टिसेस हैव आल्सो बीन रिकॉग्नाइज्ड बाय मॉडर्न कंजर्वेशनिस्ट एज वैल्यूएबल एंड इफेक्टिव मेथड्स फॉर प्रोटेक्शन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। नाउ दिस चैप्टर इज टॉक अबाउट हाउ इंडियाज डाइवर्स कल्चर्स हैव ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ कंजर्विंग नेचर एंड इट्स क्रिएशन सच एज सेक्रेड ग्रूव्स एंड एनिमल वर्शिप। अब ये जो पूरा चैप्टर है ये इंडिया के डाइवर्स कल्चर एंड ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ कंजर्विंग नेचर एंड इट्स क्रिएशन के बारे में है, जैसे कि सेक्रेड ग्रूव्स है, एनिमल वर्शिप है जिसके वजह से बहुत से प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज को प्रिजर्व किया गया। हाउएवर मॉडर्न इकोनॉमिक एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज हैव लेड टू एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन एंड इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर लोकल कम्युनिटीज टू बी इन्वॉल्व इन नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट टू प्रिवेंट फर्दर डैमेज। और मॉडर्न इकोनॉमिक्स एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ जो है ये एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं, लेकिन लोकल कम्युनिटीज़ को नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट में इन्वॉल्वमेंट दिखानी चाहिए ताकि फ्यूचर में आने वाली जो डैमेज है फर्दर डैमेज को हम प्रोटेक्ट कर सकें। द लेसन इज टू प्रायोरिटाइज पीपल सेंट्रिक, एनवायरमेंट फ्रेंडली एंड इकोनॉमिक रिवॉर्डिंग एक्टिविटीज़ टू एंश्योर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सो इन दिस वे वी हैव कम्प्लीटेड चैप्टर 2 ऑफ ज्योग्राफी and at the end I have given you some questions which you have to solve with the help of textbook. और if you have any kind of doubt तो आप हमें mail कर सकते हैं, आपके parents को पूछ सकते हैं, आपके teachers को भी पूछ सकते हैं। Always remember guys, always keep the hunger for knowledge alive in you and success will follow you wherever you go. So keep studying and keep enhancing your knowledge. We will meet in our next video with a new chapter. Till then, keep watching and keep learning. And stay tuned for more videos and updates. Bye-bye.